हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं कोरिएंडर लेमन सूप जो बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है। सामान देख लीजिए इसके लिए क्या चाहिए। धनिया पत्ती, नींबू, बीन्स, गाजर और ब्रोकली। आप और सब वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। दालचीनी पाउडर, अदरक का पेस्ट आधा चम्मच, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे और कॉर्नफ्लावर 1 चम्मच लेंगे बटर। पहले बीन्स को कट कर लेंगे। गाजर कट कर लेंगे। जैसे मर्जी चॉप कर ले, छोटा मोटा। अब ब्रोकली, अब इनको बॉईल करेंगे। कुकर में डाल लिया मैंने इसको। 2 गिलास पानी डालेंगे। आप इसी मेजरमेंट से डबल भी कर सकते हैं। अब इसमें 2 विसल लगा लेंगे। ये 2 विसल इसमें हो गई हैं, स्टीम निकाल देंगे। अब इसको छान लेंगे। ये वेजिटेबल स्टॉक रेडी हो गया। और सब्जियां हम यूज कर लेंगे, सब्जियों में या सैलेड बना सकते हैं। इनको फाइन चॉप करेंगे। जितना छोटा उतना छोटा कट कर लें। ये छोटी छोटी अच्छी लगती हैं। गैस ऑन कर देंगे। इसमें लेंगे 1 चम्मच बटर, बटर को मेल्ट होने देते हैं। अदरक का पेस्ट डाल देंगे। इसको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना, बस थोड़ा कच्चापन निकल जाए। ये जो हमें वेजिटेबल चॉप की वो डाल देंगे। इनको थोड़ा भून लेंगे। नमक डाल देंगे। दालचीनी पाउडर 1 पिंच ही यूज करना है। दो मिनट इसको ढक के पकाएंगे ताकि थोड़ी जो वेजिटेबल है वो सॉफ्ट हो जाए। सिम गैस पे पकाना, नहीं तो बटर के साथ जल सकती हैं। ये देखिए थोड़ी सॉफ्ट हो गई हैं। अब ये वेजिटेबल स्टॉक जो हमने बनाया है वो इसमें डाल लेंगे। कॉर्नफ्लोर लिया है, 1 चम्मच पानी डाल लेंगे इसमें। पहले थोड़ा मिलाएंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका पेस्ट बनाना है। अगर एक साथ ज़्यादा डाल दिया तो इसमें लम्स पड़ जाएंगे, फिर मुश्किल हो जाता है। इस तरह से मिलाते जाएं। अगर आपको फिर भी लगे कि लम्स रह गए हैं
तो हम उसको छान सकते हैं। ये देखिए मैंने अच्छे से पेस्ट बना दिया है। थोड़ा छान लेंगे इसको। ये देखिए नीचे थोड़ा सा इस तरह से बन जाते हैं कॉर्नफ्लावर में। अब इसको मिक्स करेंगे, नीचे तले से चलाएंगे, नहीं तो कॉर्नफ्लावर नीचे जल्दी लगता है। अच्छे से मिक्स करते हुए बॉयल आने देंगे इसमें। सेम गैस पे हमने इसको 7 मिनट तक बॉईल किया है। अब इसमें लेमन जूस ऐड कर देंगे, कोरिएंडर लीव्स डाल देंगे, और अब गैस बंद कर देंगे। इसको 2 मिनट ढक के रखेंगे। देखिए रेडी हो गया सूप। हम इसको निकाल लेंगे। गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो लीजिए, टेस्टी और हेल्दी सूप बनके रेडी हो गया। ज़रूर एक बार ट्राई करें और अपना कमेंट ज़रूर मुझे भेजें।